हाय दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं इस गाड़ी में इंजन चेक लाइट ऑन है। अभी हमें इस चेक करने के लिए हम लगाते हैं स्कैनर गाड़ी को स्कैनर लगाने के बाद ये गाड़ी है हमारी CS75। सीरियल में जाके CS75+ हम चूज़ करते हैं। CS75+ चूज़ करने के बाद हम आ जाते हैं 2.0 इसका इंजन है, उसमें आके हम इसका रीड DTC कोड चेक करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं हमें P0301 सिलेंडर 1 मिस फायरिंग डिटेक्टेड। तो चलो हम चलते हैं इसके इंजन की तरफ और हम इंजन में आके सबसे पहले हम इसका 1 नंबर का प्लग चेक करेंगे। कभी भी आपका कंप्यूटर पे कोड आएगा नंबर 1 मिस फायरिंग, सो आपको सबसे पहले 1 नंबर का प्लग चेक करने का। जैसे ही मैं प्लग ओपन करता हूँ, प्लग खोल कर हम देखते हैं अगर हमारा प्लग ठीक है तो हमारी कॉइल का मसला हो सकता है, लेकिन फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हमें पहले प्लग देखना होगा। जैसे ही हम प्लग को देखते हैं तो हमें क्या मिलता है, हमारा प्लग जो है वो शॉर्ट कर रहा है, जिसकी वजह से हमारी गाड़ी में मिसिंग आ रही है। चलें तो अब हम करते हैं प्लग इसका चेंज। हम लगा देते हैं अपने से एक नया प्लग। इसको अच्छा प्लग फिक्स करने के बाद और सब फाइनली टाइट करने के बाद हम गाड़ी को दोबारा स्टार्ट करके चेक करते हैं। चंगन से कोई रिलेटेड क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट्स करें, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें माय चैनल। जैसे कि अभी आप देख सकते हैं हम गाड़ी को दोबारा करते हैं स्टार्ट और लाइट हमारी हो जाती है क्लियर। थैंक्स फॉर वॉचिंग।